गाइस अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, वेलकम बैक टू माय चैनल। दिस इज योर समराड़ा सलमान। तो मेरी बाइक लेके तकरीबन 2 साल हो गए ना। आज को दूसरा बर्थडे है मेरी बाइक का। सेलिब्रेट नहीं करेंगे तो उसको सर्विस कराने के लिए आए हैं। अभी तो वाटर वॉश हो रहे हैं, अंदर क्लीनिंग हो रही है, वाटर सर्विस। और इसके बाद अमीन भाई के पास लेके जाएंगे। अभी सर्विस करानी है बाइक को। आई गेस 30,000 कुछ भाग चुकी है। इट्स 7th सर्विस आई गेस। तो चलो अमीन भाई के गैरेज पे मिलते हैं। तो अभी हम हैं अमीन भाई के गैरेज में। ये अमीन भाई बाइक को पूरा करके एयर फिल्टर और ऑयल फिल्टर सब कुछ चेंज करते हैं सर्विस की। और अमीन भाई ये गैरेज ओपन करके कितने दिन हो? 2 मंथ्स हो गया। 2 मंथ्स हो गया। पहले घर के पास ही करते थे, पहले KTM शोरूम पे जाते थे, अभी यहीं पे। जिसको भी जो भी मैसूर वाला है और मैसूर के आसपास रहने वाला है, जिसको KTM बजाज TVS जो भी स्पोर्ट्स बाइक हो, अमीन भाई के पास आ जाओ, वो करके दे देंगे। और चलो बाहर से एक लुक दिखा देता हूँ गैरेज का। देखा दुकान का नाम है KTM मोटोवर्ल्ड और नंबर ऊपर बैनर में था। पहुँच करके देख लो नंबर, नहीं तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा नंबर अमीन भाई का, और एड्रेस भी डाल दूंगा। और अभी तो बाइक सर्विस हो रही है। पूरी होने के बाद एक सिनेमैटिक शॉट दूंगा बाइक की। तो कंटिन्यू रखो।